Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Sehran Daleeb and I am going to teach you software engineering concepts. Let's begin. So first have a recap about the previous lecture, that was use case diagram, and we have learned about the actors that were primary, supporting, off stage. Then we have sort out the relationship between the use cases, that was include and extent. For today the content is use case formats, that is brief format, casual format, fully dressed format. These are three formats that we are going to cover for today. So let's begin with the UP artifacts. You know that what is unified process, and you know that it has four phases, that was inception, elaboration and construction and transition. So here what is the proper thing, that in this S for start and R for refine. So what is the thing that we start the business modeling in elaboration phase, we start use case model in inception phase, and we refine the use case model in elaboration phase. So this is the main thing which we are going to learn today, that use case model is going to start in the inception phase and it is refined in elaboration phase. It means 10 to 20% use cases are basically started in the inception phase and mostly are refined in the elaboration phase. So take one use case. This is customer ordering system. Customer can place the order, can browse the catalog, and clerk can do, what can a clerk do? He can schedule the delivery. So take any of the use case, for example take place order or the browse catalog or the schedule delivery. So here it is your one use case instance, that is take any of the use case. Now let's see what happens, what goes on in each use case. You have use cases, but you may think that in each of the use case what is happening. ठीक है, तो एक use case के बारे में देखें कि इसके अंदर क्या हो रहा है, क्या procedures हैं, क्या काम हो रहा है. सो इसको ओपन करने के लिए, यानी ये तो आप जानते हैं कि एक यूज़ केस डायग्राम बहुत सारे यूज़ केस इंस्टेंसेस पे मुश्तमिल है. हर यूज़ केस इंस्टेंस बेसिकली एक वर्ब से स्टार्ट होता है और उसके बिहाइंड एक स्टोरी होती है. फॉर एग्जांपल कस्टमर इज प्लेसिंग द ऑर्डर, सो प्लेस ऑर्डर इज बेसिकली यूज़ केस इंस्टेंस. सो देयर आर सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स और इंटरेक्शन स्टेप्स जो कि कस्टमर परफॉर्म करता है ताकि ये यूज़ केस सक्सेसफुल हो सके. सो इस यूज़ केस को अगर आप ले लें तो इसके अंदर क्या ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है. So it is basically a story, sequence of interaction between user and system, right? So place order is basically sequence of interaction between user and system. Same goes to browse the catalog, same goes to schedule the delivery. Whatever the use case you might execute, open jab hoga to usme sequence of interaction hoga between user and the system. So here are the three formats, brief, casual and fully dressed formats for the use case description. Now recall the previously learned system, that was POS, point of sale system. So usme cashier sale ko process karta tha. So here we have a use case instance, that is process sale. Handle returns, for example customer wants to return something and cashier is handling his return. So handle return is a use case. Secondary actors are supporting actors, जो कि मैंने आपको बताया था कि वो services दे रहे होते हैं और primary actors services gain कर रहे होते हैं, उनका कोई goal होता है जो achieve करते हैं. So यहाँ पर जब हम process rental की बात करते हैं तो tax calculator use हो रहा है, process sale की बात कर रहे हैं तो tax calculator use हो रहा है. इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करते हैं प्रोसेस सेल की, उसमें अकाउंटिंग सिस्टम यूज हो रहा है, पेमेंट ऑथराइजेशन सर्विसेज, ये आपके सेकेंडरी या सपोर्टिंग एक्टर है जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं इस सिस्टम को. कौन से सिस्टम को? दैट वाज पीओएस सिस्टम. ठीक है, पॉइंट ऑफ सेल. सो अब ब्रीफ फॉर्मेट क्या है? टर्स वन पैराग्राफ समरी यूजुअली ऑफ द मेन सक्सेस सिनेरियो. पहला फॉर्मेट हमारे पास है ब्रीफ फॉर्मेट, दूसरा है कैजुअल फॉर्मेट, तीसरा है फुली ड्रेस्ड. सो पहले फॉर्मेट के बारे में पढ़ते हैं, ब्रीफ फॉर्मेट. ब्रीफ फॉर्मेट बेसिकली वन पैराग्राफ समरी है और ये मोस्टली या यूजली किस हवाले से होती है? जो मेन सक्सेस सिनेरियो होता है आपका. मेन सक्सेस सिनेरियो से मुराद है हैप्पी पाथ. फॉर एग्जाम्पल
कोई भी यूजर जब कोई गोल अचीव कर रहा होता है तो उसके पास कोई एक पाथ ऐसा जरूर होता है जिसके थ्रू वो एक अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच सकता है या अपने गोल को अचीव कर सकता है। जो यूजर जिस पाथ को लेके गोल अचीव कर ले वो मेन सक्सेस सिनेरियो होता है या वो हैप्पी पाथ होता है। ठीक है, तो ये एक पैराग्राफ में जब हम उस हैप्पी पाथ की समरी लिखेंगे उसे हम कहेंगे ब्रीफ फॉर्मेट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट ब्रीफ फॉर्मेट। नाउ वी हैव An example of brief format, process sale. Process sale, जब मैंने आपको use case के हवाले से बताया था तो cashier process sale में क्या करता है, जब customer उसके पास कुछ items लेके आता है तो cashier one by one उन items को scan करता है। जब वो scan करता है तो basically वो उस item की ID pass कर रहा होता है, उस item की quantity, यानी जब भी आप कोई भी चीज़ खरीदने किसी shopping mall में जा रहे हैं तो आप जो आइटम्स लेके जाते हैं उन आइटम्स की क्वांटिटी देखी जाती है और उनको स्कैन करके उनकी आईडी डिटरमिन की जाती है। जब आईडी डिटरमिन करेंगे तो उसके अगेंस्ट कहीं डेटाबेस में प्राइस होगी। तो जब आप क्वांटिटी लिखेंगे तो क्वांटिटी प्राइस के साथ मल्टीप्लाई होती है। तो इस तरीके से करते करते आपके पास एक रिसेप्ट क्रिएट हो जाती है जिसमें आपके पास सारे आइटम्स की क्वांटिटी और सारे आइटम्स को की प्राइस होती है और टोटल प्राइस लिखी होती है। ये आपका प्रोसेस सेल है, यानी कि एक सेल जो है वो प्रोसेस हो रही है। जब भी एक कस्टमर आता है एक सेल प्रोसेस होती है। ठीक है, तो ये आपके पास क्या है, पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम के अंदर एक यूज केस है प्रोसेस सेल। अब इसको हम लोग एग्जाम्पल ले रहे हैं इसकी ब्रीफ फॉर्मेट के अंदर। तो प्रोसेस सेल क्या है, अ कस्टमर अराइव्स एट अ चेकआउट विद आइटम्स टू परचेज, द कैशियर यूजेस द POS सिस्टम टू रिकॉर्ड ईच परचेज्ड आइटम, द सिस्टम प्रेजेंट्स अ रनिंग टोटल एंड लाइन आइटम डिटेल्स। तो सिस्टम क्या करता है, जो टोटल अमाउंट होती है उस आइटम की और लाइन आइटम डिटेल्स मेंशन करता है। द कस्टमर एंटर्स पेमेंट इंफॉर्मेशन विच द सिस्टम वैलिडेट्स एंड रिकॉर्ड्स, द सिस्टम अपडेट्स इन्वेंट्री, सिस्टम इन्वेंट्री को अपडेट करेगा बिकॉज कुछ आइटम्स जब परचेज होते हैं तो इन्वेंट्री में से कुछ आइटम्स कम हो जाते हैं, जो इन्वेंट्री मौजूद है उस शॉपिंग मार्ट में उसमें कुछ आइटम्स कम हुए। द कस्टमर रिसीव्स अ रिसेप्ट फ्रॉम द सिस्टम एंड देन लीव्स विद द आइटम्स। सो बेसिकली कस्टमर को पेमेंट इन्फॉर्मेशन एंटर करता है, सिस्टम उसको वैलिडेट करता है, रिकॉर्ड करता है, जो अमाउंट वो पे करता है वो ऐड हो जाती है कहीं अकाउंटिंग सिस्टम के अंदर और जो इन्वेंट्री होती है उसमें से कुछ आइटम्स माइनस हो जाते हैं। कस्टमर रिसीव्स अ रिसेप्ट, कस्टमर अपने पास रिसेप्ट ले लेता है और फिर वो रिसेप्ट जब उसके पास आती है उसके ऊपर पूरी बेसिकली वो एक रिसेप्ट इस बात की गारंटी होती है कि वो एक सेल प्रोसेस हो चुकी है। ये था आपके पास ब्रीफ फॉर्मेट। सेकंड फॉर्मेट है कैजुअल फॉर्मेट। कैजुअल फॉर्मेट ब्रीफ फॉर्मेट की ही तरह है। सबसे पहला जो उसमें यानी पैराग्राफ है वो बेसिकली ब्रीफ फॉर्मेट की तरह है कि आप एक इनफॉर्मल पैराग्राफ लिखते हो, उस पैराग्राफ के अंदर आप हैप्पी पाथ मेंशन करते हो। सो कैजुअल फॉर्मेट के अंदर पहला पैराग्राफ आपका हैप्पी पाथ होगा। उसके बाद क्या है, यू मे राइट मल्टीपल पैराग्राफ्स दैट कवर वेरियस सिनेरियोस। तो आप बहुत सारे और पैराग्राफ्स कवर करते हो जो और सिनेरियोस को भी करते हैं, यानी प्रोसेस सेल है लेट्स सपोज, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, उसमें आप क्या कर सकते हो कि आप मल्टीपल पैराग्राफ्स लिखते हो। सबसे पहले आपने हैप्पी पाथ लिखा, उसके बाद अगर आपके पास प्रोसेस सेल है लेट्स सपोज वो डिफरेंट तरीकों से एग्जीक्यूट हो सकती है, तो आपका कैजुअल फॉर्मेट में सेकेंड थर्ड फोर्थ पैराग्राफ्स बन सकते हैं। इसी तरह से आपने पहले हैंडल रिटर्न वाली एग्जांपल दी, जैसे मैंने आपको कहा कि जो कस्टमर वापस लेके आता है कोई चीजें उसे वापस करनी होती है, तो जाहिर बात है आप ये प्रोसेस सेल में ही एक तरह से एग्जीक्यूट हो रहा है कि अब जो रिटर्न्स है वो हैंडल करनी है, यानी जो रिटर्न कर रहा है कस्टमर वो ऐड कर देंगे आप इन्वेंट्री में। इसी तरह से आप जो वो उसके प्राइस है वो आप कस्टमर को वापस पे कर देते हैं। सो देर आर डिफरेंट थिंग्स टू बी हैंडल्ड। सो दिस इज कैजुअल फॉर्मेट, दैट वन पैराग्राफ मस्ट बी लाइक अ ब्रीफ पैराग्राफ दैट शुड डिक्लेयर द हैप्पी पाथ एंड द अदर पैराग्राफ्स मे इंक्लूड द alternatives or the other various scenarios. So this is your casual format. Now the third format is fully dressed. Fully dressed format mein elaboration. It is the most elaborate format. All steps and variations are written in detail and there are supporting sections such as pre-condition and success guarantees. सो फुली ड्रेस बेसिकली एक टेम्पलेट है। इस टेम्पलेट में आप बेसिकली बहुत सारी चीजें राइट अप करते हो, आप इसको इलैबोरेट करते हो जो आपने ब्रीफ फॉर्मेट में लिखा है।
सारे स्टेप्स आप उसमें लिखते हो और आपके बहुत सारे सेक्शंस होते हैं उसके अंदर, सेक्शंस आपकी हेडिंग्स हैं, उनको आपने फिल करना होता है। इससे आपकी रिक्वायरमेंट्स मजीद क्लियर होती है अगर आप फुली ड्रेस फॉर्मेट लिख रहे हो। फुली ड्रेस टेम्पलेट क्योंकि लेंथी होता है और इसमें बहुत सारी सेक्शंस होते हैं, सो ये आप सिर्फ उन यूज केसेस के लिए लिखते हो जो आपको क्लियर नहीं हो रही होती, जिनमें जो जिनको आपने एलैबोरेट करना होता है। जरूरी नहीं है कि ये एक एक यूज केस पे डिटरमिन हो, बहुत सारे लोग ब्रीफ यूज करते हैं, बहुत सारे लोग फुली ड्रेस यूज करते हैं, सो इट्स अप टू द यूज केस प्रॉब्लम एंड अप टू द यूज केस कम्प्लेक्सिटी, और पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। ये मैं आपको बताऊंगी इनमें से बेस्ट फॉर्मेट कोई है या नहीं। फुली ड्रेस टेम्पलेट, ये आपके पास फुली ड्रेस टेम्पलेट है। यूज केस नाम, आप यूज केस का नाम लिखोगे जो कि वर्ब से स्टार्ट होना चाहिए, पहला स्टेप है। सेकंड है उसका स्कोप, स्कोप का मतलब है कि आप सिस्टम की बाउंड्री बताओ कि वो कौन सा सिस्टम है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम की, तो पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम बेसिकली स्कोप है। यूज केस का नाम क्या है, लेट्स सपोज प्रोसेस सेल है। लेवल क्या है, लेवल में इंक्लूड सब फंक्शन, यानी ये आपका सब फंक्शन है जो कि फॉर एग्जांपल आपने एक यूज के दूसरे यूज के साथ इंक्लूड का रिलेशनशिप बनाया है, तो जो सेकंड वाला इंक्लूडेड यूज केस है वो सब फंक्शन होगा, जो मेन यूज केस है वो आपका मेन यूज केस भी हो सकता है। सो लेवल डिपेंड करता है कि ये आपका सब फंक्शन है या यूजर गोल भी हो सकता है। सो डायरेक्टली अगर यूजर उस गोल को मीट करने के लिए वो यूज केस एग्जीक्यूट करता है तो वो यूजर गोल होगा, अगर वो इंक्लूडेड रिलेशनशिप में है तो वो वाला यूज केस सब फंक्शन होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर देती हूँ। लेट्स सपोज ये आपके पास एक यूज केस है, ये आपके पास दूसरा यूज केस है, ठीक है, दिस इज ए एंड दिस इज बी। नाउ व्हाट हैपेंस कि आप इसके अंदर क्या कर रहे हो, बेसिकली ए इंक्लूड्स बी, ठीक है, ये आपके यहाँ पे कौन सा रिलेशनशिप है, यहाँ पे मैं लिखती हूँ इंक्लूड्स का रिलेशनशिप है, ठीक है, इंक्लूड्स। सो इन दिस रिलेशनशिप बेसिकली जब ए एग्जीक्यूट होगा तो लाजमी है कि उसके अंदर बी भी एग्जीक्यूट हो। अगर आप बी यूज केस के बारे में लिख रहे हैं तो मे भी ये सब फंक्शन हो जो ए के अंदर एग्जीक्यूट हो रहा है, और अगर आप ए के बारे में लिख रहे हैं तो क्योंकि यूजर डायरेक्टली ए के साथ एसोसिएटेड है, बी के साथ नहीं, बी तो ए के साथ एसोसिएटेड है जो कि आपस में यूज केसेस का रिलेशन है, लेकिन प्राइमरी एक्टर का रिलेशन किसके साथ है, वो है ए के साथ, इसलिए ए जो है आपका वो यूजर गोल है। सो इस लेवल में आप यहाँ पर लेवल के आगे इस हेडिंग में लिख सकते हैं यूजर गोल। व्हाई दिस इज यूजर गोल, बिकॉज यूजर इज डायरेक्टली एसोसिएटेड टू दिस यूज केस। इफ यूजर इज नॉट एसोसिएटेड टू द एनी ऑफ द यूज केस, इट मीन्स दैट दैट कुड बी द सब फंक्शन। ठीक है, ओके, नाउ इट इज अबाउट प्राइमरी एक्टर्स, तो आपने बताना है कि उस यूज केस का प्राइमरी एक्टर कौन है, तो प्राइमरी सिस्टम यूजर कौन है, जैसे कि कैशियर था। स्टेक होल्डर्स के बारे में बताएं कि हु केयर्स एंड व्हाट दे वांट, तो इस सिस्टम और इस यूज केस के लिए कौन कौन स्टेक होल्डर्स हैं, वो उस यूज केस के हवाले से क्या चाहते हैं, ठीक है, उनका इससे क्या हवाला है। प्री कंडीशन का ये मतलब है कि व्हाट शुड बी ट्रू टू स्टार्ट दिस यूज केस, कि ऐसी क्या कंडीशन है जो ट्रू होनी चाहिए ताकि ये यूज केस को एग्जीक्यूट किया जा सकता है, दैट इज प्री कंडीशन। नाउ द पोस्ट कंडीशन क्या है, व्हाट इज गारंटीड बाय सक्सेस, यानी कि आपको जब सक्सेसफुली आप जब एक यूज केस को एग्जीक्यूट कर लेते हैं तो उसके एग्जीक्यूशन के बाद आपके पास क्या क्या चेंजेस आती हैं सिस्टम के अंदर, वो आपके पास पोस्ट कंडीशन है। ठीक है, जो चेंजेस सिस्टम के अंदर आती है जब सक्सेसफुली वो यूज केस एग्जीक्यूट हो जाता है, दैट इज योर पोस्ट कंडीशन। व्हाट इज गारंटीड बाय सक्सेस मींस थ्रू सक्सेस आपके पास क्या क्या चीजें चेंज हो जाती हैं, क्या क्या अपडेशंस आ जाती हैं। मेन सक्सेस सिनेरियो क्या है, मेन सक्सेस सिनेरियो बेसिकली अनकंडीशनल पाथ सिनेरियो है जो कि आपका हैप्पी पाथ होगा, जो आपको पहले ब्रीफ फॉर्मेट में भी आप कवर कर सकते हैं। सो इसको आप पॉइंट्स में भी लिख सकते हैं, इसको आप पैराग्राफ की सूरत में भी लिख सकते हैं। देन देयर आर एक्सटेंशंस, एक्सटेंशंस का मतलब है कि अगर आपके पास कोई फेलियर आ जाता है या कोई अल्टरनेट पाथ है तो उसको आप कैसे हैंडल करते हो, वो आप एक्सटेंशंस में मेंशन करते हो। स्पेशल रिक्वायरमेंट क्या है, कोई भी नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट, कोई भी आप मेमोरी के बारे में बता सकते हो। सो स्पेशल रिक्वायरमेंट जो उस यूज केस के साथ एसोसिएटेड हो, यू कैन राइट ओवर हियर।
टेक्नोलॉजी एंड डेटा वेरिएशन, सो देर आर बेसिकली इनपुट मेथड्स के आपके या फिर डेटा की फॉर्मेट्स क्या है, कोई इनपुट मेथड है, टेक्नोलॉजी क्या यूज़ कर रहे हैं, ये सब कुछ टेक्नोलॉजी से मुतलिक और इनपुट आउटपुट के मुतलिक आप यहाँ पर बता सकते हैं। उसके बाद आपके पास फ्रीक्वेंसी ऑफ अक्रेंस मीन्स कितनी दफ़ा ये यूज केस एग्जीक्यूट हो रहा है सिस्टम के अंदर, या ये कंटिन्यूस यूजेज में है, या फिर ये पूरे दिन में एक दफ़ा यूज हुआ है, या उसकी अक्रेंस आपने बतानी। मिसलेनियस कोई भी ओपन इश्यूज आप बता सकते हो जो आपके लिए अनमैनेजेबल हो, या फिर कोई ऐसा सिनेरियो या कोई कंडीशन, यू कैन राइट ओवर हियर इन द मिसलेनियस सेक्शन। सो दिस वॉज योर फुली ड्रेस टेम्पलेट। नाउ देखते हैं इसको अप्लाई करते हैं। So here is an example use case name. We take the use case process sale as then its scope. Scope क्या है? कोई भी system under design हो जो, तो system अभी system under design क्या है? POS यानी point of sale system. Level ये third heading थी उस template की, तो level क्या है? User goal, क्योंकि directly match हो रहा है process sale के साथ actor connotation. उसके बाद है primary actor. Primary actor क्या है? Cashier, क्योंकि cashier प्रोसेस सेल को एग्जीक्यूट करता है। उसके बाद स्टेक होल्डर्स कौन कौन है, इंटरेस्ट उनके क्या क्या है, सो लेट्स सी। कैशियर क्या है? कैशियर एक स्टेक होल्डर है और उसका इंटरेस्ट क्या है? ही वांट्स एक्यूरेट फास्ट एंट्री एंड नो पेमेंट एरर्स एज कैश ड्रॉ शॉर्ट एजेस एंड रिड्यूस्ड फ्रॉम हिज और हर सैलरी, सो ही वांट्स के पेमेंट एरर्स ना हो। सेल्स पर्सन, जो सेल पर्सन है वो भी स्टेक होल्डर है, वो क्या चाह रहा है? वो चाह रहा है कि सेल्स कमीशंस अपडेटेड, यानी कि सेल कमीशन जो है वो अपडेट हो जाए। कस्टमर, कस्टमर भी स्टेक होल्डर है बिकॉज ही इज डिपेंडेंट ऑन दैट सिस्टम। सो व्हाट इज हिज इंटरेस्ट फ्रॉम द सिस्टम और दिस यूज केस? कस्टमर इंटरेस्ट इज ही वांट्स टू परचेज एंड फास्ट सर्विस विद मिनिमल एफर्ट, वांट्स प्रूफ ऑफ परचेज टू सपोर्ट रिटर्न्स। फॉर एग्जांपल ही गेन्स रिसेप्ट फ्रॉम द सिस्टम बिकॉज ऑफ ड्यू टू द एग्जीक्यूशन ऑफ दिस यूज केस, तो उसे प्रूफ मिल जाता है कि उसके उससे एक सेल हुई है और उसके पास आइटम्स हैं, और प्रूफ के हिसाब से वो रिटर्न भी करवा सकता है। सो कंपनी भी स्टेक होल्डर है, ही वांट्स टू एक्यूरेटली रिकॉर्ड ट्रांजैक्शंस एंड सेटिस्फाई कस्टमर इंटरेस्ट। गवर्नमेंट टैक्स एजेंसीज, वो भी स्टेक होल्डर्स हो सकती हैं, और वो क्या चाहते हैं? वो हर सेल के ऊपर जो टैक्स इंक्लूडेड है उनका सिर्फ सरोकार वहां तक होता है, ठीक है। तो ये आपके पास है, 5 हेडिंग्स आपकी कवर हो चुकी है, टोटल 13 है जो आपकी टेम्पलेट के अंदर। उसके बाद है प्री कंडीशंस। प्री कंडीशन क्या थी? व्हाट मस्ट बी ट्रू बिफोर द बिगिनिंग ऑफ दैट यूज केस। सो व्हाट शुड बी ट्रू बिफोर द बिगिनिंग ऑफ प्रोसेस सेल, दैट इज कैशियर इज आइडेंटिफाइड एंड ऑथेंटिकेटेड, मीन्स कैशियर मस्ट बी एन ऑथराइज पर्सन हु इज आइडेंटिफाइड एंड ऑथेंटिकेटेड। उसके बाद है सक्सेस गारंटी, यानी पोस्ट कंडीशन, यानी क्या क्या चेंजेस आती है सिस्टम के अंदर, तो पोस्ट कंडीशन का दूसरा नाम क्या है? सक्सेस गारंटी, यानी क्या क्या चेंजेस आती है सिस्टम के अंदर ड्यू टू द एग्जीक्यूशन ऑफ दिस यूज केस। सो क्या conditions, क्या चेंजेस आ रही है? सेल इज सेव्ड, टैक्स इज एक्यूरेटली कैलकुलेटेड, सो इस टैक्स कैलकुलेट हो जाता है इसके बाद जब ये यूज केस एग्जीक्यूट हो जाए, उसके बाद की बात हो रही है, ठीक है। अकाउंटिंग एंड इन्वेंट्री अपडेट हो जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि अमाउंट कम इंक्रीज हो जाती है और आइटम्स माइनस हो जाते हैं। कमीशंस रिकॉर्डेड, कमीशन रिकॉर्ड कर दिया जाता है। रिसेप्ट इज जनरेटेड, एक रिसीट बन के आ जाती है कस्टमर के पास। पेमेंट ऑथराइजेशन अप्रूवल्स आर रिकॉर्डेड, ठीक है। तो पेमेंट ऑथराइजेशन अप्रूवल्स आर रिकॉर्डेड, इससे मुराद ये है कि जो जो भी पेमेंट है, जो भी पेमेंट है वो सारी अप्रूव्ड हो और उनको रिकॉर्ड भी कर लिया जाए। नाउ द 8th पॉइंट इज मेन सक्सेस सिनेरियो, एंड यू नो आई हैव टोल्ड यू कि आप उसमें ब्रीफ फॉर्मेट लिख सकते हो, उस पैराग्राफ की सूरत में भी, नंबर दे के भी। तो ये आपका वो बेसिक फ्लो है जो कि हैप्पी पार्ट डिटरमिन करता है। सो दीज आर ऑल द पॉइंट्स दैट आर कवर्ड इन ब्रीफ फॉर्मेट, एंड नाउ दे आर पार्ट ऑफ मेन सक्सेस सिनेरियो इन फुली ड्रेस फॉर्मेट। यू कैन रीड दिस आउट। कस्टमर अराइव्स एट POS चेकआउट विद गुड्स एंड आवर सर्विसेज टू परचेज। कैशियर स्टार्ट्स अ न्यू सेल। कैशियर एंटर्स आइटम आइडेंटिफायर। सिस्टम रिकॉर्ड सेल लाइन आइटम एंड प्रेजेंट आइटम डिस्क्रिप्शन, प्राइस एंड रनिंग टोटल। प्राइस कैलकुलेटेड फ्रॉम अ सेट ऑफ प्राइस रूल्स। कैशियर रिपीट स्टेप 3-4 अंटिल इंडिकेट्स डन। तो कैशियर बार बार ये करता रहता है ताकि जब तक कि डन एग्जीक्यूट नहीं हो जाता। नाउ देयर मे बी एक्सटेंशंस और अल्टरनेटिव फ्लोज।
as I have told that there may be other than the happy parts that can be executed sometimes. So extension kya hai? At any point system fail ho sakta hai. To support recovery and correct accounting, ensure all transactions sensitive state and events can be recovered from any step of the scenario. Cashier restart karta hai system ko, logs in and request recovery of the prior state. So agar system down ho gaya hai, system fail ho gaya hai, to cashier system ko restart karke login kar sakta hai. To ho sakta hai process sale theek tarike se execute na ho, yani ki sale प्रोसेस ना हो रही हो, रिसेप्ट ना क्रिएट हो रही हो, तो फिर क्या होगा? उस तरह के सारे इवेंट्स आप यहाँ पर लिख सकते हो. सिस्टम रिकंस्ट्रक्ट्स प्रायर स्टेट. सिस्टम अगर दोबारा से वो रिक्वेस्ट करता है स्टेट को गेन करने की, तो सिस्टम उसको दोबारा से वो प्रीवियस स्टेट दिखाती है. सिस्टम डिटेक्ट्स एनोमलीज प्रिवेंटिंग रिकवरी. सिस्टम उसे कुछ डिटेक्ट करके एनोमलीज फिर उनको रिकवरी मेथड्स बताती है. सिस्टम सिग्नल एरर टू द कैशियर, रिकॉर्ड्स द एरर एंड एंटर्स अ क्लीन स्टेट. कैशियर स्टार्ट्स अ न्यू सेल. सो बेसिकली व्हाट हैपेंस दैट सिस्टम जब रीस्टार्ट आपने किया तो बहुत सारी एनोमलीज मे बी दे गेट रिमूव्ड और उसके बाद कैशियर न्यू सेल परचेज कर न्यू सेल जो है वो कर सकता है एंड सो ऑन. सो बेसिकली इसका बताने का मकसद क्या है कि एक्सटेंशन क्या होती है, अल्टरनेटिव फ्लोस. सिस्टम अगर डाउन हो रहा है या सिस्टम में कोई फ्लॉ आ रहा है तो उसको किस तरह से हैंडल किया जाएगा बाय द कैशियर. ठीक है, प्रोसेस सेल जैसे एग्जीक्यूट हो रहा था तो उसमें अल्टरनेटिव फ्लोज को कैसे हैंडल किया जा सकता है. सो दीज आर नॉट द हैप्पी पाथ्स. ये टोटली डिफरेंट पाथ्स हैं जो अल्टरनेटिव्स हैं. मींस अगर हैप्पी पाथ एग्जीक्यूट नहीं हो रहा तो उसके अल्टरनेटिव क्या है, कौन से पाथ एग्जीक्यूट होंगे और जब वो एग्जीक्यूट होंगे उन्हें हैंडल कैसे किया जाएगा, ये सब आपने एक्सटेंशन वाले पोर्शन में मेंशन करना है. राइट, so now special requirements, as I have told, a special requirement may include input output and other things, data formats etc. So here are some of the special requirements needed in the use case of process sale. What are these? Touch screen UI on a large flat panel monitor. Text must be visible from 1 meter. For example, cashier is at a distance of 1 meter. He can write the things and he can enter an ID, an amount etc etc. Credit authorization response within 30 seconds 90% of the time. So अगर credit authorization हो रही है तो उसमें वो 30 seconds का time ले, super time ना ले. ठीक है, 90% of the time में within 30 seconds सारा काम हो जाए. Somehow we want robust recovery when access to remote services such that inventory system is failing. So inventory system fail हो रहा हो तो हम robust recovery कर ले, means auto recover हो जाए system. Language internalization on the text displayed. So language भी बेसिकली क्या हो, उसका भी कोई प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए. इंटरनेशनलाइजेशन ऑन द टेक्स्ट डिस्प्लेड सो दैट एवरीवन कैन नो द लैंग्वेज. देन देयर इज टेक्नोलॉजी एंड डेटा वेरिएशन लिस्ट. सो इनपुट आउटपुट कहाँ से हो रही है, आइटम आइडेंटिफाई एंटर्ड बाय बारकोड लेजर स्कैनर. यू नो दैट अ स्कैनर इज यूज, बारकोड रीडर इज यूज, ताकि आप जो है वो उससे आइटम्स को स्कैन कर सको. लेकिन अगर ये स्कैन नहीं हो रहा तो फिर क्या हो, फिर कीबोर्ड से आप वैल्यूज को एंटर कर सकते हो. सो डेटा वेरिएशन ही है. ठीक है, क्रेडिट अकाउंट इन्फॉर्मेशन एंटर बाय कार्ड रीडर और कीबोर्ड. सो कार्ड रीडर से भी हो सकता है, क्रेडिट अकाउंट इन्फॉर्मेशन और कीबोर्ड से भी हो सकता है. इसके बाद है फ्रीक्वेंसी ऑफ अक्रेंस, यानी कितनी बार इस प्रोसेस सेल को एग्जीक्यूट होना है. तो इट कुड बी नियरली कंटिन्यूअस बिकॉज जैसे जैसे कस्टमर्स आते जाएंगे यू go on entertain them. Miscellaneous, or there may be any open issues. Can the customer directly use the card reader or does the cashier have to do it? So there are some open issues and some questions that should be in focus while executing this use case. Ki customer he directly card reader use kar sakta hai ya cashier ko use karna padega customer ka card. Theek hai, so there are a lot of open issues you may write over here regarding the certain use case. So this, these, just have a recap, 1, 2, 3, 4, 5, and these are 5 points, then 8, and then 13. So there are 13 points regarding fully dressed format, and you have to fill these data in the form of table. And I already have shown you the table. So here is the table that you need to fill it out in fully dressed format. It's fully dressed template. Okay, so now let's have summarize the things. Use case diagram can have a lot of use case instances. A use case is based on a story that is a sequence of actions.
This sequence can be written in one paragraph format, that is brief. If it is in one paragraph format, then it is brief format. If it is one paragraph with defining the alternatives, it may be casual format or there may be other parts. Or it is if fully developed, then it is fully addressed. And how it is fully developed, it is basically it basically covers the 13 sections of the fully addressed format. And obviously it is fully developed because there are a lot of sections and a lot of things that need to be filled out. So you may ask me the questions, and thank you for watching this video.